अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये चेक करें माशाल्लाह आज हमारी मुर्गी कुड़क हो गई। जब मैं छत पे गया उसने इतने सारे अंडे दे दिए हुए थे, वो अंडों के ऊपर बैठ रही थी। तो जब मैंने उसको देखा वो अंडे आहिस्ता आहिस्ता अपने सारे नीचे कर रही है। मैं बड़ा हैरान परेशान, मैंने कहा ये तो हमारी मुर्गी कुड़क हो चुकी है। फिर बाबा जी मैंने नीचे से जाके और अंडे लेके आया, मैंने इसको अंडों पे बिठाया और माशाल्लाह ये अंडे सारे कवर कर गई और सारे अंडे इसने अपने नीचे रख लिए। और ये देखे माशाल्लाह क्या कर रही है। और इसका मैं फाइनल रिजल्ट आपको इंशाल्लाह दिखाऊंगा।